हेलो एवरीवन, वेलकम बैक। तो जैसे कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि मेरे स्कूटर के साथ मैं काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस कर रहा हूँ। जो फ्रंट व्हील का बेयरिंग है वो वेयर आउट हो चुका था, जो ब्रेक पैड्स है वो वेयर आउट हो चुके थे पूरी तरह से, और काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेशन का नॉइज़ आ रहा था मेरे स्कूटर से, और मेरा जो फ्लोर बोर्ड है उसमें भी क्रैक आ गए थे। तो उसी का अपडेट देने के लिए मैं आपको ये वीडियो बना रहा हूँ आज। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो जो सर्विस है वो आज ही हुआ है मेरे स्कूटर का। करीब मैंने 7-8 दिन पहले केयर प्लस प्लान जो है ओला का वो परचेज़ कर लिया था। तो आज मेरे स्कूटर का सर्विस हुआ है। मुझे सर्विस सेंटर पे लेके जाना पड़ा था स्कूटर, क्योंकि स्लॉट्स अवेलेबल नहीं दिखाता है। जो होम सर्विस वाले स्लॉट्स है वो अवेलेबल दिखाता ही नहीं है। तो आपको अगर केयर प्लस प्लान भी ले रहे हैं आप, तो मोस्ट प्रोबेबली आपको सर्विस सेंटर पे ही लेकर जाना पड़ेगा अपने स्कूटर को। तो मेरा फ्रंट का जो ब्रेक पैड है वो पूरी तरह से घिस चुका था, रियर का भी ब्रेक पैड 10% बचा हुआ था कुछ। तो और जो व्हील है, व्हील का बेयरिंग है मेरा फ्रंट का, वो भी पूरा वियर आउट हो चुका था। तो आज मैं सुबह जब उठा तो काफ़ी ज़्यादा साउंड आ रहा था मेरे ब्रेक पैड से, क्योंकि मेरा ब्रेक पैड जो है वो पूरी तरह से ख़त्म हो चुका था, कुछ भी बचा नहीं था उसके अंदर। तो काफ़ी ज़्यादा साउंड आने लगा था। तो आज ही मुझे सर्विस कराना ही था किसी भी हालत में। तो मैं सर्विस सेंटर गया, तो वहाँ पे उन्होंने शिफ्ट कर दिया था सर्विस सेंटर। तो दूसरा जो सर्विस सेंटर था वो काफ़ी दूर था, तो वहाँ पे मुझे जाना पड़ा आज सर्विस के लिए, क्योंकि यहाँ का तपोवन का जो सर्विस सेंटर है ओला का वो बंद हो चुका है। मैं नासिक के सभी लोगों को बता दूँ कि तपोवन का जो सर्विस सेंटर है नासिक का, वो बंद हो चुका है ओला का। अभी आपको या तो महात्मा नगर में जाना होगा सर्विस कराने के लिए स्कूटर को, या फिर आपको मुंबई नाका पे जाना होगा। मुंबई नाका वाला सर्विस सेंटर अभी भी चालू नहीं हुआ है, 2 से 3 दिन बाद वो चालू होगा, ऐसा बताया था उन्होंने मुझे। तो आपको अभी करंटली जाना है तो महात्मा नगर के ही सर्विस सेंटर पे जाना पड़ेगा। तो मैं अगर आपको दिखाऊँ कि मेरे जो स्कूटर के बेयरिंग्स है, ये देख लीजिए आप बेयरिंग्स, ये 2 बेयरिंग्स होते हैं फ्रंट व्हील के अंदर। ये बाहर के साइड लगा होता है और ये यहाँ पे लगा होता है व्हील के अंदर। तो 2 बेयरिंग से दोनों वियर आउट हो चुके हैं, दोनों में प्ले आ चुका है। तो ये बेयरिंग आप देख सकते हैं, ये साइड इसका बाहर होता है, तो इस पे आपको ये डस्ट और ये थोड़ा जंग लगा हुआ दिख रहा होगा। तो ये बेयरिंग बाहर के साइड में होता है उस तरफ से। ये जो ब्रेक डिस्क आपको दिख रहा होगा उसके अंदर, उसके नीचे ये बेयरिंग एक्चुअली लगा होता है, और ये बेयरिंग अंदर होता है, तो इसमें आपको कोई इतना डस्टी वगैरह या फिर जंग लगा हुआ नहीं दिख रहा है। तो ये बेयरिंग ज़्यादा वेयर आउट हुआ है जो आउटसाइड लगा हुआ है वो, और ये का भी ठीक ठाक है। जैसे आप इसे ग्रीसिंग करा सकते हैं, अगर आप ये कैप निकाले तो इसका ग्रीसिंग हो सकता है वैसे, बट इसके लिए आपको पूरा व्हील खोलना पड़ेगा। मतलब पूरा ये व्हील खोलने के बाद ये डिस्क वाला असेंबली और ब्रेक वाला असेंबली भी खोलना पड़ेगा, वो बाहर निकालना पड़ेगा। उसके अंदर आपको बेयरिंग्स दिखेंगे, उससे आपको ग्रीसिंग करना होगा। तो काफ़ी मतलब कॉम्प्लिकेटेड है वैसे फ्रंट व्हील। अगर आपको ग्रीसिंग करना है बेयरिंग का, वैसे कैप्स होते हैं ताकि ग्रीस बाहर ना जाए, बट फिर भी अगर ग्रीसिंग करा ली जाए तो काफ़ी अच्छा रहता है व्हीकल के लिए, और टायर फ्रीली मूव कर पाता है। तो अभी मेरा ब्रेक पैड्स नए डाल चुका हूँ मैं फ्रंट वाले। तो सुबह में जब स्कूटर चालू किया तो काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ आ रहा था। आप अभी इस वीडियो में सुन सकते हैं आप किस तरह का नॉइज़ आ रहा था। वैसे मैंने सिर्फ ये टायर घुमा के आपको दिखाया है, बट अभी ये वीडियो देख लीजिए कैसा नॉइज़ आ रहा था सुबह में जब मेरा ब्रेक पैड पूरी तरह से ख़राब हो चुका था। तो जैसे कि आपने देखा कुछ इस तरह का नॉइज़ आ रहा था मेरे स्कूटर में सुबह से ही। तो ये ब्रेक पैड आप देख सकते हैं, ये जो हिस्सा है इसका ये घिस रहा था, क्योंकि ये ब्रेक पैड पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है, कुछ भी इस पे बचा नहीं है। यहाँ पे ब्रेक का जो पैड्स है वो होते हैं जो कि घिसते हैं, जिससे कि आपका ब्रेक जो डिस्क है वो डैमेज भी नहीं होता और ब्रेकिंग इफ़ेक्टिवली होता है। तो वो पूरी तरह से घिस चुका था और अभी मेटल घिसना चालू हो चुका था, इसलिए काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ मुझे मेरे स्कूटर से आ रहा था। तो ये एक साइड का जो ब्रेक पैड है आप देख सकते हैं पूरी तरह से घिस चुका है, बट अगर दूसरे साइड का अगर आप देखोगे, ये फ्रंट साइड का मतलब इस तरफ से जो लगा होता है ऐसे, ये अगर आप देखो तो इसमें आपको कुछ भी घिसा हुआ नहीं दिखेगा, मतलब बिल्कुल घिसा नहीं है एक साइड का ब्रेक पैड, और एक साइड का ब्रेक पैड पूरी तरह से घिस चुका था। तो ये पूरी तरह से अनइवनली, मतलब दोनों साइड से सेम अमाउंट में घिसना चाहिए, बट ये अनइवनली घिस रहा है करंटली। और ये सेंसर वायर आप देख सकते हैं, ये जो सेंसर वायर है ये पूरी तरह से अभी निकाल लिया है मेरे स्कूटर से,
क्योंकि ये सेंसर्स अभी यूज़लेस हो चुके हैं। वैसे मैं आपको बता दूँ ये कैसे काम करते हैं। ये एक्चुअली वायर हैं जो कि यहाँ से क्रॉस किए गए हैं, कोई सेंसर नहीं लगाया, बस एक वायर है। अगर आपका ब्रेक पैड घिसता है तो ये घिस के जो वायर घिसने लगता है, उसके बाद जब ये ब्रेक पैड के मतलब लेंथ के अंदर घिसना चालू होता है तो ये वायर घिसना चालू हो जाता है, और उस वायर के घिसने के बाद ओपन सर्किट हो जाता है जो कि स्कूटर को बता देता है कि आपका ब्रेक पैड घिस चुका है। बट अगर ये सर्किट मतलब अभी ये सेंसर एक्टिव हुए होते मेरे स्कूटर में तो ये ट्रिगर नहीं होता, क्योंकि मेरा जो ब्रेक पैड है जैसे कि आप देख सकते हैं वन साइड घिसा है, ये साइड में सेंसर नहीं है बल्कि ये साइड में सेंसर लगा हुआ है यहाँ पे। तो ये घिस भी जाता, एक साइड का पूरा घिस गया है, फिर भी ये ट्रिगर नहीं होता कि ब्रेक पैड सेंसर ट्रिगर नहीं होता और बताता भी नहीं कि आपका ब्रेक पैड घिस चुका है। तो ये एक प्रॉब्लम है, इसलिए शायद ओला ने ये जो सेंसर या फिर मेरे को जो सिस्टम उन्होंने लाया था इसे निकाल दिया है अपने स्कूटर से ही, मतलब पूरी तरह से डिसेबल कर दिया है, ये अभी यूज़ में नहीं है। तो अगर आपका ये वायर टूटता भी है, पिछले वाला भी या फिर अगला वाला भी, तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये अभी यूज़लेस है। तो ये जो व्हील बेयरिंग है ये आप बाहर से भी परचेस कर सकते हैं। अगर आपको कराना है बाहर से काम तो बाहर से भी आप ये काम करा सकते हैं। वैसे इस पर कोई भी ब्रांड का नाम मेंशन नहीं है, बेयरिंग्स पे यूजुअली ब्रांड नेम होता है बट यहाँ पे नहीं है। और ये आप देख सकते हैं, ये जो रियर का ब्रेक पैड है, ये जो आप सेक्शन देख रहे हैं ये अंदर फिट होता है। वैसे उन्होंने बताया कि अगर ये घिस जाए तो ये गिर भी जाता है कभी कभी ऑटोमेटिकली। तो ये जो सेक्शन है अंदर साइड से फिट होता है और ये जो सेक्शन है ये बाहर साइड से होता है। तो रियर का ब्रेक पैड अभी तक मेरा 10 से 20% बचा हुआ है, बट मैंने चेंज करा लिया, क्यों बार बार जाना इसलिए चेंज करा ही लिया। और केयर प्लस था तो कोई टेंशन भी नहीं था। तो सब कुछ मैंने करा लिया है, कोई मुझे इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आया वैसे, और कोई मुझे चार्जेस भी पे नहीं करने पड़े हैं ये सब काम कराने के लिए। वैसे ये ब्रेक पैड बदलना काफ़ी इजी है, अगर आप खुद से भी करना चाहें तो कर सकते हैं। जब मेरा ये केयर प्लस का प्लान एक्सपायर होगा तो मैं खुद से करके आपको ज़रूर दिखाऊंगा कि ब्रेक पैड आपको कैसे बदलें हैं। काफ़ी इजी है, कोई इसमें मुश्किल बात नहीं है। रियर वाला तो काफ़ी ज़्यादा इजी है, फ्रंट वाला फिर भी डिफ़िकल्ट है रिप्लेस कराना ब्रेक पैड खुद से, बट रियर वाला काफ़ी इजी है। रियर वाले का भी आप देख सकते हैं यहाँ से इन्होंने ये सेंसर कट कर दिया है, अभी ये यूज़ में नहीं है। तो अगर आपका ये वायर कट भी होता है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, कट करके उसे या फिर टाई कर दीजिए कहीं पे, क्योंकि ये अभी यूज़लेस है। बट ओला ने अभी तक इसे सिस्टम से मतलब वायरिंग हार्नेस से अपने निकाला नहीं है, क्योंकि उन्हें पूरा वायरिंग हार्नेस ही एडिट करना पड़ेगा अगर उन्हें ये वायर्स निकालनी है अपने सिस्टम से। तो इसलिए उन्होंने ये अभी तक वायरिंग हार्नेस से ये सिस्टम निकाला नहीं है जो उन्होंने ब्रेक पैड के लिए बनाया था। तो अभी भी ये आपको सारे नए स्कूटर में देखने को मिल जाएगा। आप मेरे स्कूटर की हालत देख सकते हैं, करंटली पूरी तरह से ये मिट्टी में भरा हुआ है, क्योंकि पिछले एक हफ्ते से यहाँ पे कंटिन्यूसली बारिश हो रही है। अभी बारिश रुकी हुई है इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, बट सुबह में भी दोपहर में भी बारिश हो रहा था यहाँ पे। तो स्कूटर को धोने का कोई तुक नहीं बनता, क्योंकि पूरी तरह से वापस भरना ही है स्कूटर, तो इसलिए मैंने स्कूटर को वॉश नहीं किया है और ऐसे ही वीडियो बना रहा हूँ। और कोई भी मैंने क्लीन भी नहीं किया, क्योंकि तुरंत ही गंदा हो जाता है स्कूटर, जैसे ही आप बाहर लेके निकलते हो इसे तो ये वापस गंदा हो ही जाता है। तो अगर मैं बात करूँ अपने फुट बोर्ड की, जिसके बारे में मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, तो फ्लोर बोर्ड का जो अप्रूवल है, ये फुट बोर्ड का जो अप्रूवल है वो अभी तक आया नहीं है। उन्होंने कहा कि हमने मेल किया था बट मेल का अभी तक कोई भी रिस्पांस हमें आया नहीं है। तो मैं अभी वापस एक बार ट्वीट करने वाला हूँ, ओला को मेंशन करने वाला हूँ। तो ट्वीट का मैं लिंक नीचे दे दूँगा, अगर आप ऐसे रीट्वीट करें और आपका भी अगर कोई ऐसा इशू है, सेम इशू है फुट बोर्ड का या फ्लोर बोर्ड का, तो अपना भी इशू उसके अंदर डाल दे, रिप्लाई में डाल दे, और ये मेरा जो ट्वीट है इसे रीट्वीट कर दीजिए ताकि आपका भी इशू रिज़ॉल्व हो पाए। तो वैसे काफ़ी लोगों ने मुझे कमेंट सेक्शन में बताया कि उन्हें भी ये प्रॉब्लम फेस हो रहा है, ये जो क्रैक्स हैं उनके भी स्कूटर में आ रहे हैं। तो पता नहीं इसका क्वालिटी अच्छा नहीं है या फिर क्या इशू है, बट बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम आ रहा है। और कुछ लोगों ने तो नए वाले स्कूटर में भी ये प्रॉब्लम फेस किया, सेम इशू आ रहा है उनको नए वाले स्कूटर में, उनके नए वाले स्कूटर के भी फुल फ्लोर बोर्ड में क्रैक्स आ चुके हैं। तो ओला को अपने बिल्ड क्वालिटी पे और प्रोडक्ट की क्वालिटी पे काफ़ी ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि ये जो फ्लोर बोर्ड वाला क्रैकिंग वाला इशू है और जो वाइब्रेशंस वाला इशू है और जो ब्रेयरिंग वाला इशू है, ये इतनी जल्दी आना ही नहीं चाहिए। काफ़ी ज़्यादा सालों तक ये बेयरिंग्स चल जाती है, व्हील की बेयरिंग्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा सालों तक चलती है। अगर आप आईसी स्कूटर में देखें तो करीब
50-60 हज़ार किलोमीटर के बाद ही बेयरिंग जाती है। वैसे मेरा बस अभी 11,000 किलोमीटर हुआ है और मेरे स्कूटर का बेयरिंग वेयर आउट हो गया है। तो ओला को अपनी क्वालिटी पे ध्यान देने की काफ़ी ज़रूरत है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को मैंने आज भी मिला हूँ मैं सर्विस सेंटर में, बहुत सारे लोगों ने प्रॉब्लम फेस की है। कुछ लोगों का स्कूटर 5 दिन के अंदर ही बंद पड़ गया है, कुछ लोगों का यही सारे प्रॉब्लम, सारे स्कूटर इश्यू आ रहा है कि एक बंदे ने 3 महीना ही हुआ ऐसे लेके और उसके भी स्कूटर में काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ आ रहे हैं, 50% से ऊपर चार्ज नहीं हो रहा है, ऐसा बताया उसने मुझे। तो काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ ओला के स्कूटर में हमें देखने को मिल रहे हैं। तो ओला को अपने क्वालिटी पे काफ़ी ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है, क्योंकि ओला का जो बिल्ड क्वालिटी है ना, वो काफ़ी मतलब बहुत लो ग्रेड का है। मतलब अगर आप एथर का 100% मानते हैं तो ओला का 50% ही है, ऐसा आप कह सकते हैं। तो बिल्ड क्वालिटी पे ध्यान देने की काफ़ी ज़रूरत है ओला को। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अभी यहाँ पे बारिश चालू हो चुकी है तो मैं अभी वीडियो बंद कर रहा हूँ। अगर मेरे ये फ्लोरबोर्ड का कोई सॉल्यूशन निकलता है तो मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बता दूंगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिए। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।